जीवन ज्योति चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को दबाएं, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहें। नमस्कार साथियों, जीवन ज्योति डॉट शक्ति प्रोग्राम में आपका फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, मैं आपको आज बताना चाहूँगा हरसिंगार के पत्तों के बारे में। साथियों, ये हरसिंगार के फूल आप देख सकते हैं। ये हरसिंगार के फूल, ये हरसिंगार का जो पौधा है, इस तरह की इसमें फलियां होती हैं। ये छोटी छोटी फली हैं अभी। और ये साथियों, ये फूल हैं हरसिंगार के। ये हरसिंगार के फूल हैं। दोस्तों, ज़्यादा बात ना करते हुए मैं सीधा इसके आयुर्वेदिक जो औषधीय प्रयोग हैं उन पे आता हूँ। हरसिंगार के पत्ते और फूल ये बहुत ही उपयोगी होते हैं। जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आपके जोड़ों में दर्द रहता है, मांसपेशियों में खिंचाव रहता है, शरीर में दर्द रहता है, कमर में दर्द होता है, तो उसके लिए आप क्या करें, 6-7 पत्ते हरसिंगार के ले लीजिए और इसको पत्थर पे पीस लीजिए। जिससे मसाला पीसा जाता है उस पर आप पीस सकते हैं। इसको पीस लीजिए और पीसने के बाद जो भी इसका लुगदी बनेगी उसको 1 गिलास पानी में डाल करके इसको उबालें। और साथियों, जब ये आधा गिलास पानी रह जाए तो उसको धीरे धीरे, जैसे हम चाय पीते हैं उस तरह, जब पीने लायक हो जाए तो इसको धीरे धीरे पिएंगे। और आप देखेंगे कि 10-15 दिन तक जब लगातार पिएंगे आप, तो आपके शरीर के जितने भी जोड़ों के दर्द हैं वो सारे ठीक हो जाएंगे। कई हमारे जो भाई बहन हैं जिनको अर्थराइटिस की समस्या होती है, उसमें भी ये बहुत लाभकारी होता है। उसके जो जोड़ों के दर्द होते हैं उसमें भी बहुत फ़ायदा करता है। तो आप जब इसको पिएंगे 10-15 दिन, तो आपको धीरे धीरे फ़र्क महसूस होने लगेगा और कुछ दिनों में आपके जोड़ों का दर्द पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। तो साथियों, ये जोड़ों के दर्द के लिए एक रामबाण औषधि है, इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा मैं आपको बताना चाहूँगा साथियों, जो बुखार होता है, कई तरह का बुखार आता है। जैसे कि मलेरिया बुखार है, चिकनगुनिया है, डेंगू है, या और भी कई तरह के बुखार हैं। तो यदि आप इसके हरसिंगार के पत्तों की चाय बनाकर पिएंगे तो वो भी ठीक हो जाता है। इसकी हरसिंगार के पत्तों की चाय इन सभी बुखार को ठीक करने की क्षमता रखता है। तो साथियों, बुखार में आप इसकी चाय बनाकर पिएंगे। दूध नहीं डालना है, बिना दूध की चाय बनानी है इसमें। तो चाय बनाने के लिए आपको इसके 3-4 पत्तियाँ लेनी हैं। 3-4 पत्ती को अच्छी तरह कूट लें और 2-3 फूल भी ले लें इसके, और वो भी अच्छी तरह कूट लें। और कूटने के बाद में इसको पानी में उबालें। पानी में उबालने के बाद में जब इसकी चाय बन जाए, इसको 2-4 मिनट उबाल लें इसको कम से कम। और उसके बाद में छानने के बाद में आप इसमें जो है गुनगुना हो जाए तो इसमें शहद डालकर भी पी सकते हैं। तो ये हरसिंगार की चाय है। इसमें और कुछ नहीं डालना है, कोई चाय की पत्ती नहीं डालनी है, कोई दूध नहीं डालना है। तो हरसिंगार की चाय ऐसे ही बनती है। इसको पीने से आप जो है सभी तरह के जो बुखार हैं उनसे मुक्ति पा सकते हैं। तो साथियों, इसी तरह यदि नियमित रूप से इसकी चाय बनाकर पीते हैं या इसका काढ़ा बनाकर पीते हैं, तो आपके जो पेट में जैसे किसी प्रकार के कृमि हैं उनका जो है नाश हो जाता है। और आपके अंदर जो है स्फूर्ति बनी रहती है, ताजगी बनी रहती है। और आपके शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाती है, जिससे कि हमारे जो है रोगों से लड़ने की क्षमता काफ़ी बढ़ जाती है। तो साथियों, ये मैंने आपको हरसिंगार के बारे में बताया। इसको पारिजात भी कहते हैं। तो आप ये जो है आज इनकी 2 चीज़ें बताई हैं, तो आप इनका इस्तेमाल करके और अपने आप को स्वस्थ रखते हैं। साथियों, अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।